आंधी आई जोर शोर से, डाले टूटे हैं जकोर से, उड़ा घोंसला अंडे फूटे, किससे इसकी बात कहेगी, अब ये चिड़िया कहाँ रहेगी। हमने खोला अलमारी को, बुला रहे हैं बेचारी को, पर वो चींची कर आती है, घर में तो वो नहीं रहेगी, अब ये चिड़िया कहाँ रहेगी। घर में पेड़ कहाँ से लाए, कैसे ये घोंसला बनाए, कैसे फूटे अंडे जोड़े, किससे ये सब बात करेगी, अब ये चिड़िया कहाँ रहेगी।